अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? सारे ठीक ठाक हो? दोस्तों अज असी जड़ा ना निकले हैं शिकार वास्ते। अज करने साथ तितर ना शिकार ते फख्त ना शिकार, उस तो बाद तिलियर ना ते मुरगाबी ना, ये सारा शिकार करने वास्ते निकले हैं असी दोए। तो अज इंशाल्लाह शिकार कर संगे। जिस मेरे दोस्त चैनल की सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल की सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। तो हम संगी शिकार दसने मजीद निक्का शिकारी भी नाल है मुड़ा। अज ये भी बड़ा शूटर है तो बड़ा निशानेबाज है। तो अज दोए शिकार कर संगे तो तुहाडे नाल वीडियो जी है शेयर कर तो वीडियो की एंड तक लाजमी देखना है तो लाइक शेयर लाजमी करना है। तो हूँ असी चले हैं जनाब शिकार वास्ते। तक सकने वो सारा एरिया जोड़ा ना शिकार वाला है, दरिया वाली साइड तक इधर चले हैं शिकार वास्ते। है भी एक मुड़ा शिकारी जड़ा ना तक सकने हो भी शिकार खेडना रहना, बड़े शिकारी है, फन्ने खां शिकारी। तो असी दोए जड़ा चले हैं शिकार वास्ते। हाँ जी शिकारी साहब, तुसी भी कोई दसो गल शिकार नहीं कोई? शिकार ने बारे में ना असल में सर्दियाँ हूँ थोड़ियां ना ठीक हो गई हैं। हूँ इंशाल्लाह मौसम ठीक हो गया है। हूँ शिकार स्टार्ट करन लगी हाँ। तो गन भी दिल है नवी लेने से, तो यह पुरानी हो गई है। हूँ इस नाल कोई खास निशाना नहीं लगना। हूँ इंशाल्लाह नवी लियासा तो नवी नाल भी शिकार करसा तो दस। ये जनाब बड़ा शूटर है, शिकार ना इसकी बड़ा शौक है। तो अज वो सामने शिकार का नज़र आना पे इंशाल्लाह उसी है। तो बाकी शिकार थोड़े नाल शेयर करने हैं सारा। तो वीडियो की तक्या करो, लाइक करया करो, शेयर भी करया करो, कमेंट भी दसिया करो कि शिकारी ने बारे में दसिया करो कि मुड़ा शिकारी कैसे है। तो अज इंशाल्लाह शिकार करने हैं। तो बाकी जितने मेरे दोस्त नो वीडियो की लाजमी लाइक करना है, शेयर करना है, तो चैनल की सब्सक्राइब भी लाजमी करना है। हूँ चलने हैं शिकार की तरफ। लगे चले हैं शिकार करन। तो इंशाल्लाह पहुँच गए शिकार वाली जगह तक। तो हूँ संग शिकार करके दसने हैं, बाकी अगे चल के वीडियो जी सामने परिंदा बैठे है, जूम करके दसने हैं ए सामने। ते जा रहे हैं जी शिकार करन। तू इधर दोस्तों सामने हूँ ना एक दरख्त उपर फाख्ता बैठी है। इसने शिकार करने की कोशिश करने हैं, तकने हैं कि इसने शिकार होना या नहीं होना। इधर आ जाओ। वो सामने अच्छा बोल बेशक है। सामने बैठी है, निशाना मारन लगे। थोड़ी थले हो गई, निशाना भाई लग गया, निशाना लग गया। दोस्तों थले टै पई है तो ढूंढने शिकार तकने गए किधर। दोस्तों जंगल बड़ा जड़ा वो घना है, तो शिकार लग गया जड़ा उसकी निशाना सही लग गया, लेकिन वो बिच जड़ा है ना थले टै पई जख्मी हो गए। तो लेकिन ऊपर जंगल बड़ा घना है तो हूँ मुश्किल ही है कि ऊपर लभे भी। लेकिन चेक करने असी ऊपर जाके कि लभनी कि नहीं लभनी। दोस्तों यह बड़ा सफेदिया का जोड़ा वो जंगल बने है, सफेदे लगे ने इतने। इन्हें भी शिकार चेक करने हैं। इतने शिकार जोड़ा है वो लाजमी लभसी गया। यह शिकार वाली जगह बड़ी, तो इस जगह तो शिकार चेक करने हैं। इतने तितर ना भी शिकार होना है, तो तिलियर ना भी, मुरगाबी ना भी शिकार होना है दरिया वाली साइड।
शिकारी जा रहे हैं हुण शिकार करने वास्ते निशानाबाज। तो चेक करनी है तुसें दस्सनी है फिर अगली गल। यह सफेदिया का जंगल है बड़ा वड्डा तो बड़ा घना। इन्हें भी चेक करने दोस्तों कि इत्थे कोई शिकार है या अगे तितर भी बोलन लगे सन इत्थे इस जगह पर। तो हुण शिकार चेक करने इत्थे शिकार होसीगा इंशाअल्लाह। जितने भी मेरे भरा दोस्त शिकारी शिकार ने शौकीन वो वीडियो को लाइक शेयर तो चैनल की सब्सक्राइब लाजमी करो। तो वीडियो एंड तक तकिया करो। शिकारी आ गया जी वापस शिकार तक है। तो हम चेक करने हैं शिकार तो इस जगह तो लाजमी होना है। शिकारी साहब किधर जा रहे हो? जी कौआ ये बड़े थे ना तादाद भी इतने ज्यादा जाने पे सारे थे बड़ी तादाद भी जन। ते हुण असीं आए हैं इधर अपने बेलेदार ते शिकार इधर कौए ही बनाया ने और चीज़ है को नहीं। ते हुण चेक करने जे मरीने ते दसने दोस्तों जेडे कवे ना कवे च बड़ा इतफाक होना है आपस में। एक कवा जिथे होवे ना जख्मी होवे या उसकी मारिए तो बाकी ये सारे कव्यां की इकट्ठियां कर लेना है। इतफाक इस बड़ा है लेकिन एक इकट्ठा होकर भी जड़ा ना ये ज़्यादा तादाद होवे भी एक दूजे की मदद नहीं कर सकने। सिर्फ ये चिला सकते हैं बोल सकते हैं बाकी ये कुछ नहीं कर सकने। तो आओ मजीद तुसें दसने और अगे सामने बैठी है शिकार वो भी कर दसने। एक परिंदा बैठी है ते इसकी निशाना मारने निशाना लग गया। वीडियो की लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी और कमेंट में दसो कि शिकार कैसा रहा है। ते लाजमी कमेंट शेयर सब्सक्राइब ते वीडियो बनाने। और दोस्तों शिकार नज़र आया एक ते हुण तकने अगर निशाना लगना है शिकारी ने नहीं लगना। शिकारी पूरा तैयार है निशाना मारने ते वो सामने जड़ा ना शिकार नज़र आ रहा है। मिस हो गया जनाब ये भी शिकारी को निशाना। शिकारी साहब आज थोड़े निशाने बड़े मिस हो रहे हैं क्या वजह बन गई है? गन वजह बन रही है। गाने को मसला होया थोड़ी की ठीक हो गया शिकारी साहब। गन जी है कोई नवी लैनी पैसी गई शिकार वास्ते। गन जी है वो टट्ठी है तो इसी को मसला बन गया है। तो जो जिसमें जो शिकार है जो ना सही निशाना नहीं लग रहा जिसकी निशाना लगना भी है वो जड़ा शिकार साडा जड़ा वो कम है उसकी वजह तो शिकार हाथ नहीं आ रहा जख्मी हो रहा हाथ नहीं आ रहा। जी है ना इसनी गन नहीं इसनी फोर्स घट गई है टहनी टट्ठी है तो उसने जड़ा कोई बैरल लगो डिंगी हो गई थोड़ी जी तो निशाना नहीं सही लग रहा। शॉट लग गई टह पई है शिकार लग गया जी। जल्दी चाह जाके चेक कर दोस्तों शिकार लग गया निशाना। शिकारी ना बड़ा गुड निशाना लगा है। तो हुण चेक करने हैं शिकार अगे जाके टट्ठा जख्मी हो गए। शिकारी मुड़ा चांद टुर गया शिकार